الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا كاشف الكرب عن وجهه السعيد اللهم ارزقنا الشفاء دام السعيد يوم الورود في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم أجل لوليك الفرج قريب اللهم تجھے اپنی عزت و عصمت و رفعت و جلالت و کریمیت کا واسطہ آج کی اس مظلومیت بھری رات کا واسطہ میرا رحمان اللہ میرا رحیم اللہ میرا کریم اللہ میرا پالنہار اللہ میرا رحمان اللہ ستار العیوب اللہ میرا عزیز اللہ میرا علیم اللہ میرا حلیم اللہ تجھے اپنی ربوبیت کا واسطہ حسین کی غربت کا واسطہ زہرا کی اجڑی چھوڑی کا صدقہ اکبر کی جان کا صدقہ اصغر کی پیاس کا واسطہ حسنین حسین کی مظلومیت کا واسطہ زینب عالیہ کی رضا کا واسطہ غازی کے بازو کا صدقہ انصاران حسین کی مظلومیت کا واسطہ جتنے بھی مظلومان حسین شیعیان حسین موالیان حسین جہاں جہاں پر موجود ہیں کریم اللہ ان تمام کی حفاظت فرما ان کی جانوں کا تحفظ فرما فرش عذاب مجلس عذاب ذکر عذاب ماتم عذاب بپا کرنے والے مومن کنیزان زہرا تمام کی زندگی کو تحفظ فرما علم عباس کو لہرانے والے ہاتھوں کو قائم کے صدقے تک قائم قیامت آباد شاد جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد ہری نری کو سہنے عطا فرما جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے صحت تندرستی عطا فرما جو مسافر ہیں حسین کے مسافر کا صدقہ ان کے سفر کو باخیر فرما دنیا کے جس کونے میں عشرہ محرم الحرام ذکر حسین بابا ہے ان تمام فرش عطا کی تو حفاظت عطا فرما ہمارے ہادی پر منتقم زہرا صاحب الحصر کا جلد جلد ظہور فرما جتنے بھی مومنین دوستان طلباء اساتذہ شاگرد کنیزان زہرا عزیز و اقارب مجاکیر کے ذمے لگائی دعائیں مالک تو بہتر جانتا ہے دامن وقت میں گنجائش تمام دعاؤں کو مستجاب فرما بالخصوص آج کی مجلس کا ثواب انبیاء اولیاء اوصیاء شہداء صالحین جن کے لیے کوئی فاتحہ پڑھنے والا سادات غیر سادات ماتم خطبہ شعرا واعظین مراجع اذان اولیاء اللہ اور تمام شیعیان حیدر کرار آدمی حضرات جو اس دنیا سے چلے گئے مالک کو ان کی ارواح کو احسان فرما حسین کی شفاعت نصیب فرما ہمارے سائروں کو بھی رب العالمین معاف فرما والدین کو طول عمر صحت تندرستی عطا فرما مجھ حقیر کے دل میں جتنی بھی دعائیں ہیں میرا اللہ تو بہتر جانتا ہے اکبر کی بے موسمی خواہش کا سچ کا دعاؤں کو مستجاب فرما
तमाम दुआओं की आखिरी दुआ बनी असर का ज्यादा जब जहूर फरमा हमें उनके आवाज अनुसार में शामिल फरमा तमाम दुआओं की कबूलियत और मुस्तजाबियत का बेहतरीन जरिया सलाम Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad Mashallah la hawla wa la quwwata illa أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله So
مالك کائنات اپنی بارگاہ مقدس اس ذکر کو عبادت شمار لاکھ حمد و ثنا ہے وصل اللہ کی جیسا اللہ نے ہمیں حسین جیسا امام عطا کیا لاکھ حمد و ثنا ہے وصل اللہ کی جیسا اللہ نے کریم اہل بیت کے جوار میں ہمیں ذکر محمد و آل محمد سننے کا موقع عطا فرمایا وَقُلْ جَعَ الْحَقُ وَزَحْقَ الْبَاطِلُ حق آ گیا باطل چلا گیا حق کی حقانیت کا حق یہ ہے کہ اس وعدہ والا شریف اللہ کا حق ادا کرے وہ کریم کتنا عظیم ہے کہ جو اپنی ربوبیت کا حق ادا کرتا ہے اپنی رضاکیت کا حق ادا کرتا ہے اپنے حی ہونے کا حق ادا کرتا ہے اپنے متکلم ہونے کا حق ادا کرتا ہے اپنے متکبر ہونے کا حق ادا کرتا ہے الغرض کائنات کی تمام قدرت کا مرکز و محور میرا خدا وحدہ لا شریک ہے جس کے قبضۂ قدرت میں پوری کائنات کا وجود و دسترس ہے وہ کریم اللہ جو ایک لمحہ اس کائنات سے اپنی توجہ درگزر کر دے تو کائنات فنا و تباہ ہو جائے گی کتنا کریم ہے وہ اللہ جیسا اللہ نے ہمیں آل محمد جیسا دین عطا کیا اور انہیں کا پیروکار بننے کی توفیق عنایت کتنا ہم تو شکر ادا کریں اس اللہ کا جس نے ہمیں حق دین عطا کیا امام ایسا عطا کیا جو حق دین ایسا عطا کیا جو حق قرآن ایسا عطا کیا جو حق مذہب ایسا عطا کیا جو حق رسول ایسا عطا فرمایا جو حق اور دنیا میں ان کے حق کے پرچار کے لیے اللہ نے اس کائنات کو خلق کیا کیونکہ ایام فضائل میں تبلیغ نہیں ہے ایام مصیبت ہے صرف مقدمتا ایک ہی جملہ عرض کر کے آج حسین کے پیارے اکبر کو پرسا دیتے کائنات کا امیر بتا رہا ہوں کہ عبادت ہی ربوبیت کا حق علی نے کس طرح ادا کیا باطل کو کس طرح پچھاڑا حق کو کس طرح اجاگر کیا حق کی ہمیں روشناس کیسے کرائی حق کی ہمیں پہچان کیسے کرائی حق کی معرفت ہمیں کیسے عطا کی علی ہے صحرا میں تن و تنہا سورج کی تپش صحرا کی گرمی تن و تنہا سجدہ ریز ہے علی اور سجدے میں کہہ رہا ہے سبحان ربی الاعلی و بحمدہ میرا اللہ تو کتنا کریم ہے میرا اللہ تو کتنا مہربان ہے میرا اللہ تو کتنا شفیق ہے میرا اللہ تو کتنا لائق ثنا ہے میرا اللہ تو لائق سجدہ ہے میرا اللہ تو لائق عبادت ہے میرا اللہ تو لائق ربوبیت ہے تو لائق معبودیت ہے تو لائق مسجودیت ہے اس اللہ کو علی سجدہ کر رہا ہے یمن کا بادشاہ گزرتا ہے حیران و تعجب میں آ گیا رک گیا کون ہے ایسی ہستی جو صحرا میں تن تنہا سورج کی تپش صحرا کی گرم سجدے میں بیٹھ کر اس کی حمد و ثنا کر رہا ہے کون ہے اس کا خدا کیا عطا کیا ہے اس نے اسے رک گیا انتظار میں کھڑا رہا چاند لمحے گزرنے کے بعد انتظار کرنے کے بعد شدت تجسس و تزلزل کے بعد جیسے علی نے عبادت خدا سے لمحے فرصت استدعا کی فوراً یمن کے بادشاہ نے سوال کیا اے عبد خدا کون ہے تو کہا اس اللہ کی مخلوق ہوں جس کے قبضۂ قدرت یہ صحرا یہ سارا جہاں تیری جان
मुझ अली की जान जिसके कब्जा कुदरत में है। इस कलाम की गुफ्तगु सुनकर हैरान हुआ, ताज्जुब में आया, कहा कौन सा तेरा खुदा है जिसकी तू इबादत कर रहा है। सहरा है, किसी का खौफ नहीं, किसी का डर नहीं, बहादुरी के साथ, शुजात के साथ, इत्मीनान और सुकून के साथ सहरा की गर्मी में सजदा कर रहा है। कौन है तेरा खुदा? कहा वो अल्लाह जिसने इस कायनात को खल्क किया, इस आसमान को खल्क किया, सूरज चांद तारों को खल्क किया, हैवान और इंसानों को खल्क किया। हैरान और ताज्जुब में आ गया, कहा तेरी इस अपने मालिक से वफादारी और तेरी इबादत ये बताती है कि तू अपने मालिक से कितना मुखलिस है। यमन का बादशाह जैसी अपनी गुफ्तगु कर रहा था, अली मुस्करा के कहते हैं बताओ गर्ज़ो गायत क्या है तेरी, मकसद क्या है? कहता है यमन का बादशाह कुछ नहीं चाहता, चाहता हूँ कि यमन की हुकूमत संभाल ले। अली ने कहा मंजूर नहीं। कहा अगर हुकूमत मंजूर नहीं तो एक मेरी दरख्वास्त है, आप फकत मेरी हुकूमत की अदालत आपके हाथ में देना चाहता हूँ ताकि मजलूम का हक अदा हो जाए, जालिम को उसकी सजा मिले और हक का प्रचार हो, और जितना भी सोना और चांदी और जितनी भी जायदाद है मेरी, जितनी भी सल्तनत है, हुकूमत है, ऐ अली तू चला। तो उस वक्त कायनात के अमीर कहते हैं ऐ बादशाह किस वजह से मुझे ये हुकूमत दे रहा है? कहते हैं तेरे मालिक से वफादारी और तेरे मालिक तेरे अपने मालिक से तेरा खुलूस ये बताता है कि तू सादिक भी है, अमीन भी है, आदिल भी है। और कहते हैं कि ऐ अब्द खुदा तुझसे ये हुकूमत और सल्तनत की ये जिम्मेदारी ऐसे भी नहीं दे रहा बल्कि अपनी आधी सल्तनत तुझे दे दूंगा, और जहाँ तक मेरी सल्तनत है उस सल्तनत में जितने भी हीरे जवाहरात हैं वह तुझे दे दूंगा। अली मुस्करा के कहते हैं अब्द खुदा अगर मुझ अली को, ये तो तेरी यमन की सल्तनत है, अगर मुझ अली को पूरी कायनात के हीरे जवाहरात और खजाना लाकर मुझ अली के कदमों में डाल दे और मुझ अली को कहे कि एक चूड़ी को हाथ पर उठाकर मसल दे तो मैं अली सारी दौलत को ठोकर मार के एक चूड़ी को मसलना पसंद नहीं करता। ये है मेरा अली, ये है मेरे अली का हक को अदा, ये है मेरे अली का इत्मीनान, इबादत के मुआवज दुनिया की तमाम चीजों को रद्द कर देना, उनको ठुकरा देना, सिर्फ इबादत इलाही के लिए मुख्तस हो जाना। मेरा भाई, मेरा अजीज, मेरी माँ बहन बेटी, आज का ये दिन बिलखसूस अय्याम मुहर्रम हमें दर्स इबादत देते हैं, दर्स अखलाक देते हैं, दर से सब्र अता करता है हमें ये दिन, और हमें सब्र, इस्तिकामत, इस्तिदलाल, इल्म, मारिफत और खुदा से नजवा करना, सरगोशी करना सिखाता है कि हुसैन ने कैसे खुदा से डरा, कैसे खुदा की रजा को हासिल किया, कैसे खुदा के मर्जियों का मालिक बन गया हुसैन। इसी हक के कलमे और इसी हक के रास्ते को इख्तियार करते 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 बिल आखिर हुसैन को छोड़ना पड़ा मदीना। बस हजारों दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, जवारे सैयदाए करीम आले बैत हैं, और आज हम हुसैन के हक को बयान करने के साथ आज उस हक की गुरबत को बयान करना चाहेंगे जिस हक के लिए हुसैन ने अपना पूरा कुंबा कुर्बान कर दिया। दुआ करता हूँ कि मालिक हमें और आपको तमाम को हुसैन की ज़ियारत नसीब फरमाए।
آج غربت علی اکبر بیان کر چونکہ امر ہوا ایام آغا ہے بلاخر ہر مومن ہر میرا دوست عزیز مجلس عذاب خاتم عذاب ذکر عذاب مصروف ہوں گے لیکن یہ کوشش اور زحمت ان لوگوں کے لیے ہے جو امام بارگاہوں میں مجالس میں نہیں پہنچ پائے یا نہیں جا سکتے. بہت پیارا تھا حسین کو اکبر, تاریخ کہتی ہے کہ اکبر و غازی جب گھر سے باہر نکلتے تھے تو عرب کی عورتیں اور مرد ان کے حسن و جمال کو دیکھ کر عشق کرتے تھے, اور جب پشت نظر آتی تھی تو اس وقت اہل عرب کہتے تھے کہ دیکھو ایسے لگ رہا ہے جیسے رسول چل رہا ہے. ہم شکل پیغمبر تھے جناب علی اکبر, اور حسین کو جب جانے کی یاد آتی تھی تو اکبر کو دیکھتے تھے, قریب بلاتے تھے, اپنے سینے سے لگا کے کہتے تھے اکبر جب مجھے نانے کی یاد آتی ہے تجھے میں سینے سے لگاتا ہوں, مجھے اپنے نانے محمد کی خوشبو محسوس ہوتی ہے تجھ سے. عجیب شہید ہے کربلا کا اکبر, بہت صابر تھا میرا امام, بہت کریم تھا میرا حسین, لیکن اکبر کی موت نے حسین کو رلا دیا. تاریخ کہتی ہے تمام شہداء کی لاشوں پہ حسین بڑی بہادری کے ساتھ اور بڑی ایک عجیب کیفیت کے ساتھ پہنچا, لیکن اکبر کی لاش میں جب پہنچا تو حالت عجیب تھی. کوشش کروں گا کہ میں پورا پڑھ پاؤں, لیکن میں نے آج اکبر کی تیاری سنا لی کہ اکبر کو حسین کیسے تیار کیا. رونے والوں مصلح عبادت کے جناب ام لیلا بیٹھتی تھی اور دعا مانگتی تھی, میرا اللہ کوئی ایسا دن آئے گا جب اکبر مجھ سے کوئی چیز مانگے گا میں ماں بسم اللہ کر کے دوں. رونے والوں عجیب حالت کیفیت تھی, جناب اکبر جناب سید الشہداء کے پاس پہنچے, کہا بابا مجھے اجازت دے میں نانے محمد کا کلمہ بچانے جانے. حسین رو پڑے, کبھی اکبر کی آنکھوں پہ بوسے دیتے ہیں, کبھی اکبر کے گلے پہ بوسے دیتے ہیں, کبھی اکبر کے سینے پہ بوسے دیتے ہیں, سینے سے لگا کے کہتے ہیں اکبر تیرے بعد مجھے حسین پر کیا گزرے. اللہ اکبر, اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. خدا سوائے غم شبیر کے کوئی غم نصیب نہ کرے. بابا اجازت چاہیے, حسین نے کہا جا پالنے والی سے اجازت مانگ, مصلح عبادت میں بیٹھ کے روز تیرا انتظار کرتی ہے, میرا اللہ کبھی ایسا دن آئے گا میرا اکبر آ کر مجھ سے کوئی چیز مانگے میں ماں بسم اللہ کر کے دوں. اور فطرت کا تقاضا ہے, جن کی اولاد جوان ہے, جوان اولادوں والے جو سن رہے ہیں انہیں ضرور اندازہ ہوگا کہ جب اولاد جوان ہو جاتی ہے بڑے مان ہوتے ہیں جوان اولادوں پر, بڑے ارمان ہوتے ہیں جوان اولادوں کے لیے کہ میری اولاد جوان ہوگی میں اس کے بچے دیکھوں, میں اس کا بستہ گھر دیکھوں, میں اس کی شادی دیکھوں, میں اس کی خوشی دیکھوں, لیکن قربان جاؤں حسین کا اکبر اور حسین کی غربت. رونے والوں باپ سے اجازت لے کے چلتے چلتے جناب ام لیلا کے قریب آئے, مصلی عبادت پہ بیٹھی تھی میری معززہ, قدم بوسی کر کے کہتا ہے اماں دیکھ آج اکبر چل کے آیا ہے. بی بی کہتی میں بسم اللہ کروں میرا اکبر آج آ گیا ہے. بی بی نے جیسے ہی اکبر کے ماتھے پہ بوسا دیا رو کے کہتی اکبر آج کون سی مشکل آ گئی ہے. رو کے کہتے اماں سینے پہ ہاتھ رکھ, جگر پہ ہاتھ رکھ,
बीबी कहती अकबर अल्लाह खैर करे आज माँ को बोलता है जिगर पर हाथ रखे। उस वक्त अकबर रो के कहते हैं अम्मा तो रोजाना मुसल्ला इबादत पे बैठ के दुआ मांगती थी, मेरा अकबर मेरा अल्लाह कभी ऐसा दिन आएगा जब अकबर आकर मुझसे कोई चीज मांगे मैं बिस्मिल्लाह करके दूँ। अम्मा आज अकबर चल के आया है कुछ मांगने आया है। अम्मा अपने जिगर पर हाथ रख बीबी कहती अकबर मैं कोई हाजरा तो नहीं हूँ कि मेरा कोई इस्माइल ज़िबा हो रहा है। अकबर तू मांग मैं देने के लिए तैयार हूँ। मैं कहता हूँ साहिब मक्तल जुमला ना जुमला ना लिखता मैं ना पढ़ता कयामत का मंजर था मर जाता जुमला मैं ना पढ़ता। अकबर ने जिस तरह बीबी ने कहा ना अकबर तू मांग मैं देने के लिए तैयार हूँ उस वक्त अकबर ने आंखें बंद करके हया से अपनी आंखें नीची करके कहते हैं अम्मा मौत की इजाजत लफ्ज मौत आना था जनाब मुसल्ले पे गिर गई रो के कहती अकबर आज तक तो तूने कुछ नहीं मांगा तुझे अंदाजा है माँ से जवान बेटा मौत की इजाजत मांगे माँ पर क्या गुजरती है। अजरक मरंदा बड़ी मुश्किल से मेरी इजाजत इजाजत लेके बाबे की कदम बोसी थी। हुसैन ने कहा अकबर एक मिन्नत ला मेरे ऊपर एक मिन्नत लगा मेरे ऊपर बाबा जी बिस्मिल्लाह अकबर हाजिर है नौकर है। हुसैन ने कहा अकबर मैंने तुझे दस्तार नबूवत बांधनी है आजादारों अजीब हालत थी जहरार का बेटा रोगे कहते हैं अकबर मेरे करीब आओ अकबर बाबे के करीब आया। हुसैन रोगे कहते हैं अकबर बाबे की उर्बत दे कहते हैं बाबा कलमा बचाना है। हुसैन दाढ़ी पे बोसे देता है कभी आंखों पे बोसे देता है कभी सीने पे बोसे देता है। रोने वालों अजीब हालात तो कैफियत है। हुसैन ने कहा अकबर मेरे करीब आओ अकबर करीब आया। हुसैन ने दस्तारे नबूवत बांधना शुरू की अजीब हालत थी मर जाता जुमला मैं ना पढ़ता। हुसैन ने बड़ी मुश्किल से अकबर को तैयार किया दस्तारे नबूवत उठाई अकबर के सर पे बांधना शुरू की पहला पेच जब बांधा रोने वालों दस्तार का पहला पेच करबला की सर जमीन हिलने लग गई दूसरा पेच बांधा मदीने में मोहम्मद मुस्तफा का रोजा हिलने लग गया रोने वालों तीसरा पेच बांधा उस वक्त बकिया से जहरा चल के आ गई चौथा पेच बांधा हसन भाई से कब्र छूट गई रोने वालों पांचवा पेच बांधा करबला में सर जमीन करबला की सर जमीन पर नबियों की सब लग गई रोने वालों छठा पेच बांधा बीबियों से खैमे छूट गए कोई बीबी कहती वाह मोहम्मद कोई बीबी कहती वाह गुरबत कोई बीबी कहती वाह मुसीबत रोने वालों अजीब हालत है कयामत का मंजर था। हुसैन ने आखिरी बंद के हालत में बांधा जैसे अकबर को की हालत में बंद बांधने लगा उस वक्त हुसैन ने अजीब जुमला अदा किया। हुसैन कहता है इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रोने वालों हुसैन का इन्ना लिल्लाह पढ़ना था सारियां बीबियां सारी की सारी बीबियां खेमे से बाहर आ गई कोई बीबी कुरान की तिलावत कर रही है कोई बीबी सूरह मुज़म्मिल की तिलावत कर रही है कोई बीबी सूरह यासीन की तिलावत कर रही है। रोने वालों अजीब हालत है जब हुसैन ने अकबर को दस्तारे नबूवत बांध ली कहता है अकबर मेरे पास आ अकबर करीब आया। हुसैन रो के कहता है अकबर मैं तुझे सवार करता हूँ। रोने वाले अकबर ने सवार होने का इरादा किया या रो के कहता है बाबा
मुझे बताने एक अजीब बात है। उस वक्त हुसैन कहता है अकबर पूछ मैं बिस्मिल्लाह करके बताऊं। हजरत उमर अल्लाह रोने वालों अल्लाह आपके आंसू कबूल फरमाए। अकबर कहता है बाबा मुझे बताए अरब का दस्तूर है जब आप ज़ईफ़ हो बेटा जवान हो जवान बेटे ज़ईफ़ बाप को सवार करते हैं। बाबा ये अजीब हालत है मैं जवान हूँ आप ज़ईफ़ है ज़ईफ़ बाप जवान बेटे को क्यों सवार करता है। रोने वाला अजीब हालत हुसैन रो पड़े रो के कहते हैं अकबर मैं तुझे अकबर नहीं नाना मोहम्मद मत समझ के सवार कर रहा हूँ। रोने वाला अजीब हालत हुसैन ने अकबर को सवार किया। तारीख कहती है मुकदल कहता है अकबर चंद कदमों पे पहुंचा या आवाज दी अकबर एक बार वापस आ। अकबर ने घोड़ा मोड़ा बाबे ने हुसैन ने अकबर की दाढ़ी पे बोसा दिया फिर सीने पे बोसा दिया कहा अकबर अब जा मैं तुझे वापस नहीं बुलाऊंगा। अकबर ने चलने का इरादा किया। बक्तल कहता है घोड़े के कदम चांद फासले चांद फुर्सत पर पहुंचे थे या हुसैन ने आवाज दी कहता है अकबर तेरे बाद मुझे हुसैन पे बड़ी मुश्किल आनी है। रोने वालों पे रवाज दी अकबर मेरे गरीब आखिरी बार बाबे को दीदार करा। रोने वाले की बालत थी अकबर वापस आया हुसैन ने अकबर के सीने पे बोसा दिया। हुसैन ने अकबर के सर और पेशानी पे बोसा दिया। अजीब हालत मर जाता जुमला मैं न पढ़ता। तारीख कहती है एक बार नहीं दो बार नहीं तीन बार नहीं सात बार हुसैन ने अकबर को बुलाया। जब अकबर आखिरी बार जाने लगा उस वक्त पीछे से आवाज आई अकबर हुसैन को मिल के जा रहा है मुझे देख मैं तेरे सारे मदीना छोड़ के करबला पहुंची हूँ। रोने वालों जी बालती सारी बीबियां अकबर के किरदार बना के रोने लगी। कोई बीबी कहती है बर्बाद मदीना कोई बीबी कहती है करबला आए ओ गरीबी। अजरक उमर अल्लाह खुदा आपके आंसू कबूल फरमाए। अजीब हालत थी अल्लाह आपको करबला ले जाए। आज भी वो मकाम मौजूद है जहाँ हुसैन से अकबर ने इजाजत मांगी आज खैर मंगा है हुसैन ही मौजूद है मैदान करबला मौजूद है। आज वो मकाम भी मौजूद है जहाँ पर अकबर के सीने में बरछी लगी जहाँ अजबर के गले में तीर में बस हुआ जहाँ वादी के बालों कलम हुए। अजीब हालत थी करबला की सर जमीन पे जलजला आया या एक चार साल की मासूम है अकबर के घोड़े के सूंड और पैरों में हाथ डाल के बैठी हुई है। रोने वाला अकबर कहता है घोड़ा मुझे करबला ले चल मेरा बाबा मर जाएगा। रोने वाला घोड़ा अपनी जुबान में गुफ्तगु करके कहता है अकबर देख पाऊं की तरफ मेरी मजबूरी मैं नहीं चल सकता। मकदल कहता है अकबर ने घोड़े के पैरों की तरफ निगाह की देखते तो चार साल की मासूम है छोटी सी चादर में घोड़े के पैरों को लपटी हुई है। रोकर कहती है घोड़ा मेरे अकबर को करबला न ले जा मेरा अकबर वापस नहीं आना। रोने वाला जी बालत थी अकबर ने करबला के मैदान की तरफ चलने का इरादा किया। बहुत खूबसूरत जंग कर रहा था अकबर हुसैन एक बुलंद टीले पे पहुंचाया। ज़ैनब ने आवाज दी भैया मुझे बताए अकबर की क्या हालत है। हुसैन रो कर कहते ज़ैनब दुआ कर इंशाल्लाह अकबर के तरफ खैर हो। रोने वाला जनाब ज़ैनब आलिया रोती रही। हुसैन कहते बहन ज़ैनब कुरान उठा सूरह यासीन की तिलावत कर रहा हूँ मेरा हम शक्ले पैगंबर बड़ी खूबसूरत जंग कर रहा है।
अजरक मन अल्लाह रोने वालों अजीब हालत है उस वक्त बीबी ज़ैनब ने कहा भैया मुझे बताओ अकबर की जंग कैसी है। रोने वालों अजीब हालत उस वक्त हुसैन कहते हैं ज़ैनब देखती रह जब अकबर का आलम बुलंद रहे समझना मुझे उस ज़हराओं का बेटा अभी तक जिंदा है जब आलम नीचे गिर जाए समझना मैं हुसैन गरीब हो गया हूँ मेरी कमर का जोर खत्म हो गया है। रोने वाले फौजेश किया ने एक बार हमला नहीं किया या अचानक हजारों की सैकड़ों की तादाद में हुसैन के अकबर पर हमला करना शुरू किया। कोई तीर से वार करता है कोई तलवार से वार करता है कोई खंजर से वार करता है कोई नेज़े से वार करता है। रोने वाले आए कमीने ने हुसैन के अकबर के सीने में पर्ची का वार किया पर्ची का वार अकबर के सीने में नहीं हुआ। हुसैन का कलेजा तड़पने लग गया बुलंद टीले से गिरे गिरते गिरते रुखसार जमीन पर जा लगे। रो कर कहते ज़ैनब मेरा अकबर मारा गया। रोने वाला जी बालती मक्तल कहता है अकबर ने आवाज दी कहता है बाबा मुझे अकबर का आखिरी सलाम। रोने वाला आखिरी सलाम का नाम आना तलाराओ का बेटा कर बनाओ की सर जमील पे तड़प गए आसमान की तरफ मुंह करके कहता है मेरा अल्लाह हम मुझे हुसैन की उर्वत का गवाह रहना मेरा अकबर बेरहमी से मारा जा रहा है। रोने वालों आए थे लशूस देखते हुसैन अकबर की लाश पे कैसे पहुंचे दास्त बदास्त दानू बदानू बे लाश पिसर रसीद। हुसैन अकबर की लाश पे ऐसे पहुंचे जैसे छोटा बच्चा एरियों पाँव के बाल चलते चलते माँ के करीब जाता है। हुसैन एरियों के बाल चल रहा है चलते चलते कहता है अकबर मेरी कमर का जोर खत्म हो गया है। लोग कहते अकबर के साथ बोल तेरा बाबा शरीफ हो गया है। कहते अकबर बाबे के साथ बोल तेरे बाबे को दिन में रात नजर आती है तेरे बाबे के नूर खत्म हो गया है। मकतल कहते ना लिखता मैं ना पढ़ता गया मत का मनवर था हुसैन एड़ियों के बाहर चलते चलते अकबर की लाश के करीब पहुंचे। रोने वाले अजीब हालत थी अकबर की परेशानी से खून निकल रहा है सीने में बरछी लगी हुई है। रोने वाले हुसैन ने अकबर का सर अपनी गोद में रखा कहते अकबर एक बार बाबे के साथ बोल ओ तेरा बाबा बड़ी मुश्किल से तेरी लाश पे पहुंचा है। रोने वाले मकतल कहता है अकबर ने कहा बाबा मुझे प्यास लगी है। रोने वाले प्यास का नाम आना था हुसैन की आंख हुसैन की आंखें नहीं थी सावन के बादल की तरह बरस पड़ी। लोग कहते अकबर नाम ने मोहम्मद का शायर होता मदीना होता तो मांगता तेरे मांगने की कीमत होती मेरे देने की कीमत होती। अकबर तूने बाबे से उस वक्त मांगा है जब तेरा बाबा गरीब हो गया तेरे बाबे का आदमी मर गया तेरे बाबे का कासिम मारा गया मैं तब तनहा रह गया हूँ। रोने वाले हुसैन के पास और तो कुछ नहीं था जो जवान औलादों वाले बैठे जवान औलादों की दर्द जवान औलादों का दर्द तकलीफ क्या होता है। कयामत का मंजर था आसमान इलाही हिलने लग गया करबलाओं की सर जमीन पर जलजला आ गया मलाइका के ताज उतर गए मलाइका से तस्बीहां छोड़ गई गिरिया करने लग गए अंबियाओं की सफ़े लगी हुई थी। अजीब आलम कैफियत थी हुसैन आलम गुरबत में खाक पर बैठ कर आसमान की तरफ मुंह करके कहता है मेरा अल्लाह शाला मैं हुसैन गरीब न होता। रोने वाला अजीब आलम तो कैफियत है हुसैन के पास और तो कुछ नहीं था। कहता है अकबर मुंह खोल हुसैन ने अकबर को जैसे कहा अकबर मुंह खोल अकबर ने मुंह खोला हुसैन ने अपनी खुश्क जुबान अकबर के मुंह में डाली। जैसे हुसैन की खुश्क जुबान अकबर की जुबान से लगी जल्दी से अकबर ने मुंह से जुबान निकाली। रोने वालों जैसे मुंह इस तरह फेरा कहता है बाबा मेरे से ज्यादा आपकी जुबान खुश्क है। रोने वाला अभी तक बाप और बेटे
नहीं दोस्तों बोल रही है या बकिया से लहरा की आवाज आई। बीबी कह दिया हुसैन मुझे बता तेरे अकबर की क्या हालत है। रोने वाला हुसैन वाला रो के कहते अम्मा लहरा देख मैं उजड़ गया हूँ। कहता है अम्मा लहरा मेरी कमर का टूल बदल खत्म हो गया। कहता है अम्मा लहरा मेरी कमर टूट गई है। कहता है अम्मा लहरा मेरी आंखों का नूर खत्म हो गया है। कहता है अम्मा लहरा तेरा बेटा गरीब हो गया। रोने वालों जैसे हुसैन ने कहा अकबर एक मिनट लाओ मेरे साथ मदद कर मैं तेरा ज़ईफ बाबा हूँ। अकबर कहते हैं बाबा मैं नौ के रुआ बिस्मिल्लाह करे मैं क्या कर सकता हूँ। हुसैन ने कहा अकबर मिनट लगा मैंने तेरी लाश खैमे ले जा ली। रोने वाले अल्लाह करे दुनिया में कोई ऐसा बाप ना हो जिसे जवार बेटे की लाश उठानी पड़े लाश उठाने वाला कोई ना हो। फितरत का तकाजा अगर किसी का कोई जवान चला जाए तो कब्र खोदने वाले कोई और होते कफन देने वाले कोई और होते गुस्ल देने वाले कोई और होते लाश उठाने वाले कोई और होते। कोई किसी बाप को बेटे का जनाजा उठाने की इजाजत नहीं देता। लोग यही कहते इसका जवान बेटा चला गया इसका बहुत नुकसान हो गया ये जनाजे उठाने के काबिल नहीं है। और मैं कुर्बान जाऊं कर बताओ कि सरजमीन अकबर का लाशा हुसैन ने कैसे उठाया। अजीब हालत थी। रोने वालों खुदा सिवाय गम में शबीर के कोई गम न दिखाए। हुसैन ने बड़ी मुश्किल से अकबर की लाश उठाई अकबर को सीने से लगाया रो कर कहते अकबर मेरे साथ बोलता रहे मैं तेरी लाश खैर ले जाऊंगा। हुसैन ने अकबर की लाश उठाई जब उठाते थे चार कदम चलते थे फिर गिर जाते फिर उठाते फिर गिर जाते। तारीख ये काफी दफा हुसैन ने अकबर की लाश उठाते उठाते जमीन पर गिर गए। कहते मेरा अल्लाह और मुझे ताकत अता फरमा मैं अकबर की लाश खैमे ले जाऊं। रोने वाला अकबर की लाश बड़ी मुश्किल से खैमे के करीब हुसैन लेकर आए। अजीब हालत थी मर जाता जुमला मैं न पढ़ता आज ऐसे आज मुहर्रम की वो रात जैसे रात को हुसैन अकेला रोता रहा कोई तसल्लिया देने वाला नहीं था। हुसैन का अकबर भी मारा गया हुसैन का गाजी भी मारा गया हुसैन का असगर भी मारा गया। रोने वाला अजीब हालत थी जैसे हुसैन अकबर की लाश खैमे के करीब लेकर गए। कहते इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अजीब हालत थी अर्श इलाही हिलने लग गया मलाइका के ताज उतर गए। कर्बला की सरजमीन में एकदम अचानक ऐसा सन्नाटा छा गया। हुसैन ऊंचे ऊंचे बैर करके कहते मेरा अल्लाह मैं हुसैन उजड़ गया हूँ। कहता है मेरा अल्लाह मैं हुसैन गरीब हो गया हूँ। कहता है मेरा अल्लाह मेरे सबर का पैमाना लबरेल हो गया। रोने वाले जैसे अकबर की लाश खैमे के करीब आई सारिया बीबियां जैसे हुसैन की इस हालत को देखा वाह मोहम्मद कोई बीबी कहते वाह उर्वा था कोई बीबी कहते वाह मुसीबत था कोई बीबी कहते वाह हिजाबा कोई बीबी कहते आए मदीना। रोने वाले सारिया बीबी अभी तक अकबर की लाश पे नहीं पहुंची। मक्तल कहते सबसे पहले पहुंचने वाली शख्सियत ज़ैनब कुबरा है जो अकबर की लाश पे पहुंची। भाई को तो समिया देती है रो रो कर कहती है अकबर उठ बोल मेरा भाई हुसैन गरीब हो गया है। कहती है अकबर मेरे साथ बोल तेरी मार चढ़ गई है। कहती अकबर एक दफा मेरे साथ कलाम कर अजीब हालत हो गई भी आते मैं कहता हूँ मौला कुर्बान जाओ। अकबर जैसे अकबर जितना बड़ा नुकसान किसी का नहीं हुआ। रोने वाले तारीख कहती है जैसे अकबर का लाशा हुसैन ने उठाया खैमे के करीब आए। रोने वाले इतना गिरिया किसी ने नहीं किया सकीना दौड़ते दौड़ते बाधा बाधे करते हुसैन के करीब आए। ऐसे हुसैन के गर्दन में बाएं डाल के कहते बाबा ओ मेरा अकबर मारा गया मेरा बाबा क्यों मारे गया मेरा अल्लाह मेरे बाबे की मुर्मा।
हजरत अकबर के लाश पे अजीब की समाला प्यार के निशान थे। रोने वाले अकबर की अजालत को देखकर हुसैन कभी सीने पे बोसा देता, कभी ताली पे बोसा देता, कभी हुसैन के हुसैन अकबर के किसी जख्म पे बोसा देता, कभी किसी जख्म पे बोसा देता है। अगर कहता है अकबर मेरे साथ आखिरी बार वो जितनी भी कोशिश काविश करने वाले हैं मोमिनीन है बानियों और मजलिस है जो भी लोग नियाज है के मां जो भी मजलिस सजा का इनका उन बानियों के मरहूमीन को इंसाफ फरमा करल मल्ला उन मरहूमीन को करोड़ करोड़ जिन्न नसीब फरमा जो बीमार है बीमारी करबला के सदके उन्हें सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा जितने भी हिंदुस्तान से पाकिस्तान से यूरोप से दुनिया के जिस कोने से भी मुजाहिर के जिम्मे दुआएं लगाई हैं मालिक उन दो को सजा फरमा आज की रात के सदके जवार करीम आले बैत के सदके अकबर के गुरबत के सदके मालिक जो परेशान हाल है उनकी परेशानी को दूर फरमा जिसके रिस्क तंग है उनके रिस्कों को फसीह फरमा करीम अल्लाह जिनके घर में परेशान है परेशानी ज़ाहिर है के सदके उस परेशानी को दूर फरमा जो बे औलाद है रबाब की उन्हें छोरी के सदके उन्हें औलाद नरीन अता फरमा मालिक जो बीमार है बीमार करबला के सदके उन्हें सेहत तंदुरुस्ती शिफा को अता फरमा हुसैन के आखिरी इम्तिहान के सदके हमें दुनिया और आखिरत के हर इम्तिहान में कामयाबी कामरानी नसीब फरमा जहाँ जहाँ भी शिया जाने हैदर करार मवालिया ने हैदर करार करीजा ने ज़हरा माएँ बहनें बेटियाँ जहाँ पर मौजूद है मालिक उनकी इज्जतों की तो खुद मुहाफिजत फरमा फर्श अज़ा मजलिस अज़ा मातम अज़ा ज़िक्र अज़ा की तो खुद मुहाफिजत फरमा मकामात मुक़द्दसा की तो खुद हिफाजत फरमा ईरान इराक शाम लबनान फलस्तीन और पाकिस्तान को मालिक अल्लाह इस्तेहकाम अता की अता फरमा और हिंदुस्तान में जितनी भी मवालिया ने हैदर करार शिया ने हैदर करार है मालिक उनकी जिंदगी को दराज फरमा उनकी मातमदारी को आज़ादारी को मालिक अल्लाह अपनी बाहर का भी हिफाजत के तौर पर तहफ़ अता फरमा करीम अल्लाह पंजाब पंजर पाक 5/12/14 मासूमीन की मेरा मालिक रजा अता फरमा हमें ऐसा बना दे जैसा तू चाहता है इमाम ज़माना को हमसे राज़ी खुशनूद फरमा वक्त है बहुत मालिक शिफा दे जनाब सैयद अज़हरा नसीब फरमा करीम अल्लाह अगर जिंदगी अता की है तो इस जिंदगी में हमें सरकार साहिबुल असर जनाब हुज्जत खुदा की जल्द अज़ ज़ियारत नसीब फरमा उनके बस्ते ज़माने को देखने की तौफीक अनात फरमा मुंतकिम ज़हरा के ज़हूर में ताजीर फरमा मेरा मालिक करीम अहले बैत के जवार की इज्जत और इज़्ज़त के सदके मालिक मौज हकीर की के ज़िम्मे जितने भी लोगों ने मोमिनीन ने खारान ने मस्तूरात ने माएँ बहनें बेटियों ने असातिज़ा ने तुलबा ने उलमा ने ज़ायरीन ने मोमिनीन ने जो दुआएं ज़िम्मे लगाई मालिक انا لله وانا اليه راجعون اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى اله وصحبه